हाय एवरीवन, मैं इस वीडियो में अपाचे 200 की चेन नॉइज़ के बारे में बात करूँगा। अपाचे में चेन नॉइज़ का इशू बहुत ज़्यादा है। मेरी गाड़ी को 3.5 साल हो गया है और ये लगभग 21,000 किलोमीटर चल चुकी है। इसमें अब ये चेन की नॉइज़ आती है, ठीक है। तो मुझे एग्जैक्ट रीज़न नहीं पता चला है, बट देयर आर फ्यू कंटेंडर्स, ठीक है। पहले इशू हो सकता है कि आपकी चेन ख़राब हो गई हो, ठीक है। कैसे चेन ख़राब हो गई हो? ये जो लॉक है ना, ये हार्ड हो जाते हैं, ये उठ गया है, अब ये बैठेगा नहीं, तो ये चेन बदलनी पड़ती है अगर ये मल्टीपल लॉक्स ऐसे हो जाएं चेन में। दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि आपका ये जो स्प्रॉकेट है, पीछे वाला और मेनली आगे वाला जो रहता है वो ख़राब हो जाता है, उसके टीथ्स ख़राब हो जाते हैं, तो ये फिट नहीं होती अच्छे से। उसके बाद ये रहते हैं, एक रबड़ रहती है, ठीक है। ये चेन गाइड है, सॉरी नीचे चेन गाइड है, ये ऊपर डैम्पिंग रबड़ लगी है, ठीक है। ये जल्दी ख़राब नहीं होती है, ठीक है। ये मैंने तो भी चेंज करवा ली है, बट इसको चेंज करवाने की ज़रूरत उतनी नहीं पड़ती है। जैसे आप ये देख पा रही हो, जो लेंथ में चल रही है ना, ये है रबड़, ठीक है। बेल्ट है ये पूरी रबड़ की, इसको चेंज कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। चेन इसी में मूव करती है, इसमें ड्रैग होके, तो इसको लुब्रिकेट कर देंगे तो वो काफ़ी रहता है। अब नीचे जाएंगे तो नीचे चेन गाइड लगा है, अगर आप देख पा रहे हो, मैं वीडियो में दिखा पा रहा हूँ तो हाँ, चेन गाइड, ये रहा चेन गाइड लगा है। इसके ऊपर जब चेन घूमती है तो ये वेयर आउट होता है, ठीक है, वॉर्न आउट होता है, तो ये ज़रूरी है चेंज करवाना। अगर मैं आपको दिखा सकता हूँ ये कैसा हो जाता है। ये रहता है चेन गाइड। अब जैसे ये फ्लैट हो गया है तो मैंने इसको चेंज कराया, इसमें ये ऊपर शेप ओवल रहता है, ठीक है, ये पूरा ओवल रहता है। तो अगर ये वॉर्न आउट हो जाए तो ये 60 रुपये का आता है, आप सर्विस सेंटर से ले सकते हो, और इसको चेंज कराना ज़रूरी है, ठीक है। ये कुछ पॉसिबल रीज़न्स हैं। अब मेरा मैकेनिक क्या बोल रहा है कि आपको ईदर स्प्रॉकेट चेंज करवाने पड़ेंगे या तो चेन चेंज करवानी पड़ेगी।